तो अक्सर जो बच्चे कम सुनाई देता है जिन बच्चों को, वो अक्सर हमारी ओपीडी में काफ़ी लेट प्रेजेंट करते हैं, यानी कि 4 या 5 साल की उम्र में आकर माँ बाप लेकर आते हैं कि डॉक्टर साहब हमारे जो बच्चा है वो कम सुनता है। प्रॉब्लम ये है कि हमारे माँ बाप को यही नहीं पता होता है कि बच्चे में क्या क्या चीज़ें नोटिस करनी चाहिए जो कि हमारे को संकेत देते हैं कि बच्चे की हेयरिंग नॉर्मल है या नहीं। सबसे ज़रूरी होता है जब बच्चा एकदम पैदा होता है से लेकर 6 महीने तक की उम्र तक में, यदि बच्चे के आसपास कोई आवाज़ होती है या कोई एकदम से पटाखा या कोई ताली बजाता है या कोई घंटी बजती है, तो बच्चे यूजुअली एकदम से डर जाते हैं या एकदम से उस लाइट सोर्स की तरफ या आवाज़ के सोर्स की तरफ एकदम से देखते हैं। अगर ऐसा आपका बच्चा कर रहा है तो ये एक बहुत अच्छा साइन है। ये साइन होता है कि आपके बच्चे की जो हेयरिंग है वो काफ़ी नॉर्मल है। अगर बच्चा ऐसा नहीं कर रहा है, बच्चे के आँखों के सामने अगर आप बैठे हुए हैं, आपसे आई कॉन्टैक्ट है, साइड से अगर कोई एकदम से ताली या कोई घंटी ऐसे कुछ बजती है और बाय चांस बच्चा ब्लिंक नहीं करता है या साउंड सोर्स की तरफ नहीं देखता है, तो एक प्रॉब्लम वाली बात है। उसमें आपको हो सके तो अपने नज़दीकी ENT डॉक्टर के पास जाके प्रॉपर्ली हेयरिंग को इवैल्यूएट करना चाहिए। आमतौर पे आजकल जैसे हॉस्पिटल्स में डिलीवरीज होती हैं तो ज़्यादातर बच्चों का हॉस्पिटल में ही OAE करके एक टेस्ट होता है, ऑटो एकूस्टिक एमिशंस का जाँच होता है, जिसमें पता चल जाता है कि बच्चे की हेयरिंग नॉर्मल है या नहीं। उसमें पास या रेफर आता है। अगर रेफर आता है तो आपको हर हाल में बच्चे को आगे इवैल्यूएट कराना चाहिए। अगर बाय चांस ये टेस्ट नहीं हुआ है, आपको उसकी जानकारी नहीं है और बाय चांस आपको अगर ऐसा लग रहा है कि आपका ये छोटा बच्चा जो 6 महीने से कम की उम्र का है, अगर ऐसा प्रॉब्लम में आ रहा है तो फिर आपको उसको तुरंत लेकर जाना चाहिए। 6 महीने से लेकर 1 साल के बच्चे में भी एक तो ये साइंस होने चाहिए, दूसरा बच्चा हल्के हल्के शब्द बोल रहा है या ढंग से रिएक्ट नहीं कर रहा है, या जब भी बच्चे को आप कुछ बोलते हैं उसका नाम पुकारते हैं वो आप तक नहीं आता है, या फिर फॉर एग्जाम्पल आप दूसरे कमरे में बच्चा है, गाना चला दो, जो अपने जो भी बच्चों के रिदम्स होते हैं, आप अगर वो गाना चलाते हैं और बच्चा अगर भागता हुआ उसकी तरफ नहीं आ रहा है, तो ये भी एक साइन होता है जिसकी तरफ आपको सोचना चाहिए। 1 साल से बड़े बच्चों में या तो स्पीच में डिफॉर्मिटीज होंगी, या फिर जब भी आप उनके साथ बैठ के टीवी देखेंगे, या फिर 1 से 2 साल के आसपास में जैसे अगर वो कोई कार्टून देख रहे हैं अपना, तो उसमें वो वॉल्यूम को काफ़ी ऊपर करने को कहते हैं पेरेंट्स को। ये एक और साइन होता है जिसमें आपको काफ़ी सतर्क रहना चाहिए कि कहीं बच्चे की जो हेयरिंग है कहीं वो ख़राब ना हो। यदि ऐसा होता है तो नज़दीकी ENT डॉक्टर के पास जाके मिले। आइडली सबसे पहले बच्चे के कान चेक होने चाहिए, कोई वैक्स है या कान के पर्दे के पीछे कोई नज़ले ज़ुकाम का असर है तो वो ठीक होना चाहिए। और यदि अगर ऐसा नहीं है तो एक OAE करके जांच होती है, वो करी जाती है, ऑटो एकूस्टिक एमिशंस की। अगर वो नॉर्मल है, पास आ रहा है, तो टेंशन का ज़रूरत नहीं है। अगर पास आने के बावजूद भी बच्चे को सुनने में दिक्कत है तो इसका मतलब ये हो सकता है कि कहीं बच्चे को कोई दिमागी प्रॉब्लम्स तो ना, कहीं ऑटिस्टिक या कोई ऑडिटरी न्यूरोपैथी ना हो, तो उसके लिए इवैल्यूएट करना चाहिए। बाई चांस बच्चे का OAE में रेफर आता है तो इसका मतलब आपका जो सुनने का अपैरेटस है उसमें कहीं ना कहीं कमी है, सुनाई का जो यंत्र है वो सही तरीके से डेवलप नहीं हुआ है या फिर वो काम सही तरीके से नहीं कर रहा है। ऐसे केसेस में हमारे को बेरा या फिर ASSR का हमारे को टेस्ट करके हमारे को असेस करना पड़ता है कि एक्चुअल में प्रॉब्लम किस लेवल पे है। हर हाल में अगर आपका बच्चा कम सुनता है तो उसका जो सुनाई है वो 4 या 5 साल से पहले इस उम्र में इसकी हेयरिंग बेटर कर देनी चाहिए। 5 साल के आसपास आते आते जो न्यूरल प्लास्टिसिटी होती है, बच्चा वो लूज करना शुरू कर देता है, यानी जो क्षमता होती है नई नई चीज़ें सीखने का, वो थोड़ा बच्चा लूज करना शुरू कर जाता है, जिसकी वजह से हर हाल में हमारे को 4 या 5 साल की उम्र से पहले हेयरिंग अच्छी करनी चाहिए। इसको करने के लिए आप अपने नज़दीकी ENT डॉक्टर के पास जाके मिले जो कि काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड होते हैं इन सभी चीज़ों में। एंड ऐसा हो सकता है आपके बच्चे को अगर कम सुनता है, नस में कमजोरी है, तो हेयरिंग एड देनी पड़े। अगर हेयरिंग एड से भी फ़ायदा ना हो रहा हो तो कॉक्लियर इम्प्लांट्स या फिर ऑडिटरी ब्रेन स्टेम इम्प्लांट्स भी करना पड़ सकता है। कहने का मकसद यही है कि अपने बच्चे की हेयरिंग को लेकर शुरुआत जिस दिन से पैदा हुआ है थोड़ा सतर्क रहे, अपने दिमाग में रखें ये बातें। कभी भी ये ना सोचे कि तो हेयरिंग तो नॉर्मली होगी, इसको टेकन फॉर ग्रांटेड कभी भी मत लें। बच्चों को तेज़ आवाज़ें या कान में ईयरबड्स या ऐसी कोई चीज़ें डालना, शोर शराबे से थोड़ा सा दूरी रखें तो बेहतर रहेगा, क्योंकि बच्चों के कान काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं और वो बोल भी नहीं पाते हैं कि उनके कान में कोई तकलीफ हो रही है। यदि ऐसी कोई भी तकलीफ आपके बच्चे को है या आपको ऐसे कोई साइंस दिखते हैं अपने बच्चों में कि वो थोड़ा ऊंचा सुनता है या फिर नहीं सुनता है या दिख रहा है, या फिर आपको लगता है कि वो तेज़ आवाज़ पे कोई रिएक्शन नहीं देता है, तो उसको बेस्ट होगा प्रॉपर एक ईयर का इवैल्यूएशन कराया जाए हेयरिंग का, एंड उसी के हिसाब से आगे का उसका इलाज किया जाएगा। क्योंकि इन सब चीज़ों का अगर सही तरीके से बढ़ा जाए तो प्रॉपर प्लानिंग के साथ एक अच्छा इलाज मिलना पॉसिबल है। तो यदि आपके बच्चे में से किसी को ऐसी कोई दिक्कत है तो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में हमारे को लिखकर भेजें, इसका हम तुरंत आपको उत्तर देने की कोशिश करेंगे।